तो आज हम पहुंच गए हैं शिवरात्रि मंदिर के गेट पर। और यार कितना अच्छा लग रहा है, देखो पूरा दिख रहा है यहाँ आंकोट, लिड्डी हाट, बुड़काफल और हाट। दोस्तों अब हम जाने लगे हैं घर। हमने पूजा पाठ सब कर ली है और भोलेनाथ के दर्शन भी कर लिए हैं। अब हम जाएंगे घर।